काश मुझे ये तरीका पहले पता होता। तो आज हम बना रहे हैं दही भेल, क्योंकि शाम के टाइम में छोटी मोटी भूख तो लगती ही है और ये एक मात्र ऐसी चीज है जो मुझे अच्छे से बनानी आती है। प्याज को मैंने ऑलरेडी काट के रख दिया था और अब बारी आती है दही बनाने की। वैसे तो मुझे नहीं पता कि इसमें कौन कौन से मसाले डलते हैं, बट जो भी मसाले मुझे दिखे मैंने सब डाल दिया और मैं हमेशा की तरह नमक ही भूल गई थी। देन सबको डालने के बाद दही को अच्छे से मिक्स कर लेना और भेल के लिए ना मेरे पास सिर्फ दो ही चीजें अवेलेबल थी, मुर्गा और मिक्सचर। तो उसी में मैंने कटे हुए प्याज डाल दिए। उसके बाद लास्ट में डाला दही और मुझे आइडिया ही नहीं था कि मैं अकेले खाना भी इतना अच्छा बना सकती हूँ। मतलब मेरे हिसाब से तो ये इतना अच्छा बना था कि मैं तो खुद ही को शाबाशी दे रही थी। तो आज के लिए बस इतना ही, एंड इफ यू लाइक दिस वीडियो सब्सक्राइब फॉर मोर।